दोस्तों आज के समय में खर्राटे लेना एक आम समस्या बन चुकी है। खर्राटे मोटापे, थकान, बंद नाक और गला सूखने के कारण आ सकते हैं। ऐसे में इससे राहत पाने के लिए आप कुछ फूड्स का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं वे फूड्स क्या हैं। नंबर 1 है हल्दी वाला दूध। हल्दी में औषधीय गुण पाए जाते हैं। ऐसे में इसका दूध के साथ सेवन करने से बंद नाक को खोलने में मदद मिलती है, जिससे खर्राटे की समस्या दूर होती है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और ऐसे ढेरों जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब